अबे यार मैं अभी छोटी छोटी पतंगे रख के गया था, अबे बहुत छोटी वाली पतंगे यार, कौन ले गया मेरी पतंगे? अबे भाई ये कहां से आ गया? लेकिन एक सेकंड भाई, इधर आओ भाई, एक चीज देखो यहाँ पे। ओ भाई पतंगे, मेरी छोटी वाली पतंग इसमें लग रही है भाई, मुझे शक हो रहा है इस पे। चेक करता हूँ। ओए ओए हीरो, पतंगे भाई मुझे लग रहा है इसने दुबका रखी है मेरे पे, चेक करता हूँ, हटियो। अबे अबे अबे, ओ भाई ये रही मेरी पतंगे सारी, वो चोर सारी पतंग दुबका के बैठा है ये। भाई इसके नीचे बड़ा हरामी है भाई, इसके नीचे पतंग दुबका के बैठा। तुम्हारे भाई की छोटी वाली पतंग वापस मिल गई भाई। भाई बहुत गुस्सा हो गया मुझे, भगना पड़ेगा, मतलब काट लेगा तुम्हारे भाई को। सब्सक्राइब करो ठीक है, तुम्हारे भाई की वापस मिल गई पतंगे।